सोच रहा हूँ कि अपने ट्रैक्टर और बाइक की सर्विस दोनों की एक साथ ही करवा दूं। अब आप सोच रहे होगे कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि अब मुझे अपने ट्रैक्टर की तो सर्विस करवानी है और इसके बाद मुझे अपनी बाइक की भी सर्विस करवानी है। तो इसलिए सोच रहा हूँ कि अपने ट्रैक्टर और बाइक की सर्विस दोनों की एक साथ ही करवा दूं। जब मैं अपनी बाइक के पास गया तो मैंने देखा कि 2500 किलोमीटर से ऊपर चल चुकी है हमारी बाइक और समथिंग 3000 किलोमीटर पर हमें अपनी बाइक की सर्विस करवा देनी है। तो इसलिए मैंने सोचा कि अपने ट्रैक्टर और बाइक की सर्विस दोनों की एक साथ ही करवा दूं। अब आप ये बताओ कि किसकी सर्विस पहले करवानी चाहिए मुझे, ट्रैक्टर की सर्विस पहले करवाएं या बाइक की सर्विस पहले करवाएं।